भाई देखो गलत तो हुआ है, उधर निबियां पागल हो चुकी हैं खुशी से, इधर लोग बावले हो चुके हैं क्रिटिसाइज करने पे। आखिरकार गलत हुआ है तो किसके साथ ज्यादा गलत हुआ है, और ये बवाल कब रुकेगा? अगर तू है कौन तू? मुझे लग रहा है जब तक समोसे में आलू है तब तक तो नहीं रुकेगा। जब तक रहेगा समोसे में आलू, निबियों से डरा करो हाय लग जाएगी उनकी। जब तक रहेगा समोसे में आलू, तेरा रहूंगा ओ मेरी शालू। नहीं भाई, दूध का दूध और पानी का पानी कर देंगे इस लाइव में। इन तीनों प्लेयरों के साथ गलत एक को कह रहे